प्यारे बच्चों, स्टडी किड्स में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे एनिमल्स नेम। जंगल का राजा लायन, हिंदी में इसे शेर कहते हैं। एलिफेंट, हिंदी में इसे हाथी कहते हैं। कैमल, कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। रहिनोसेरोस, इसे हिंदी में गैंडा कहते हैं। टाइगर, इसे हिंदी में बाघ कहते हैं। लेपर्ड, इसे हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। याक, इसे हिंदी में भी याक कहते हैं। जिराफ, इस एनिमल को हिंदी में भी जिराफ कहते हैं। जैब्रा, इस एनिमल को हिंदी में भी जैब्रा कहते हैं। हॉर्स, हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। रेनडियर, हिंदी में रेनडियर को बारहसिंगा कहते हैं। बेयर, बेयर को हिंदी में भालू कहते हैं। बफेलो, बफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। हम सब बफेलो का मिल्क भी पीते हैं। काऊ, काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। गाय का मिल्क बच्चों की सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। डियर, डियर को हिंदी में हिरन कहते हैं। डॉग, डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं।
कैट, कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। गॉट, गॉट को हिंदी में बकरी कहते हैं। वुल्फ, वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। फॉक्स, फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। ये बहुत चतुर होती है। मंकी, मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। पिग, पिग को हिंदी में सुअर कहते हैं। प्यारे बच्चों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।